एक समय की बात है कि एक राजा ने अपने गुरु से कहा कि आप मुझे कुछ ऐसी युक्ति बता दें कि जिससे मैं किसी भी मुसीबत को, कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, मैं उसको आसानी से झेल सकूं। तो फिर उसके गुरु ने उसको एक कागज पर कुछ लिख कर दिया और कहा कि इस कागज को तुम ऐसे हालात में खोलना जब तुम बहुत ही ज्यादा बड़ी मुश्किल में फंस गए होंगे। तब फिर समय बीतता गया और एक समय ऐसा आया कि राजा के दूसरे दुश्मन यानी किसी और राजा ने उसके ऊपर आक्रमण कर दिया और यह राजा उस आक्रमण में हार गया और इसको अपना राज्य छोड़कर जंगल में जाना पड़ा और फिरना पड़ा। फिर उसके बाद जब वह बहुत ज्यादा परेशान हो गया, साथ में उसकी बीवी थी और उसके बच्चे भी थे, तब फिर उसको अपने गुरु की याद आई और फिर उसने उनके द्वारा दी गई तावीज को यानी कागज के टुकड़े को खोल कर देखा तो उसमें क्या लिखा था कि सब्र करो, ये वक्त भी गुजर जाएगा। बस होना क्या था, इस जुमले ने उसकी जिंदगी बदल डाली और फिर उसको बहुत ज्यादा हिम्मत मिली और उसने अपने नगर के अपने करीबी लोगों से मुलाकात की और फिर एक अपनी सेना तैयार की। फिर उसके बाद इस राजा ने युद्ध लड़ा और उस युद्ध में इस राजा ने जीत हासिल की और वह राजा इसका राज्य छोड़कर भाग गया। तो दोस्तों, मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि जिंदगी में कभी भी कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, आपको बस इन जुमलों को याद करना है कि ये वक्त भी गुजर जाएगा। देखिए, जिंदगी में कोई भी ऐसा वक्त नहीं कि वह ठहर जाए, वक्त हमेशा चलता ही रहता है। और अगर कोई चाहे कि हम सिर्फ खुशी ही पाएं तो ऐसा मुमकिन नहीं है। ऐसा इसलिए है कि ये सुख और दुख ये दो पहलू नहीं है, ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। कोई अगर सुख चाहता है तो उसके साथ उसने दुख को भी चाहा है।
उदाहरण से समझिए। अगर किसी को औलाद नहीं हो रही यानी संतान नहीं हो रही, तो वह संतान चाहता है, और जब फिर वह संतान उसकी बड़ी होती है तो वह उसको अपने माँ बाप का दर्जा नहीं दे पाती है और उनकी अच्छे से देखभाल नहीं कर पाती है, यहाँ तक कि वह नालायक निकल जाती है और माँ बाप को कहना पड़ता है कि मेरा बेटा या बेटी बिगड़ गया है, गलत रास्ते पे जा रही है। तो इसीलिए जाने अनजाने में हमने सुख के साथ दुख को भी मांगा। तो कभी भी जिंदगी में आप कितनी भी परेशानियों में घिर जाएं, इस जुमले को याद रखें, आपको यकीनन इससे बहुत ज़्यादा फायदा हासिल होगा। और ये जुमला ये है, ये वक्त भी गुजर जाएगा। याद रखें ये जुमला।